ये पर्यावरण के नाम पे मदेसर के नीचे आज एक पौधा लगा रहे हैं। अपन कुछ पुण्य तो नहीं कर सकते हैं, कम से कम प्रकृति को बचाइए, पौधा लगाइए। कि ये हमारे प्रकृति प्रेमी जो इस साल 1500-1600 पौधा लगाए हैं। जहाँ धान लगाना चाहिए वहाँ सागौन और सरी का पेड़ लगाए हैं। कुछ इनसे भी प्रेरणा लीजिए। धान केवल लगाना नहीं है, प्रकृति सुरक्षित रहेगा तभी फसल ठीक होगा। तो आप सब भी इनसे सीखिए और हर साल पेड़ पौधा लगाइए। आज हम लोग आए हैं मदेसर का प्रांगण में वृक्षारोपण करने के लिए। वैसे तो हर साल करते हैं, इस साल भी कर रहे हैं। और इसका आप लोग भी आइए, सहयोग करिए। और ये प्यारा सा जो जंगल दिख रहा है, इसको हरा भरा करने में प्रकृति का सहयोग करें, क्योंकि हम लोग ही करेंगे तभी तो आगे सुरक्षित रहेगा, प्रकृति सुरक्षित रहेगा। तो आप सब मिल के आइए, वृक्षारोपण करते हैं। चलिए अभी फिर इसको लगाएंगे। पौधा लगाने का एक सुरक्षित जगह देख रहे हैं, अभी चिन्हांकित किया जाएगा कहाँ पे लगेगा, कहाँ सुरक्षित रह सकता है। इधर इधर हम लोग को एक जगह मिल गया है जहाँ पे थोड़ा सा सुरक्षित लग रहा है, बकरियां सबसे बचाने के लिए। हम लोग को जगह मिल गया है। देखिए यही वो जगह है जहाँ पर हम लोग पौधा लगाएंगे, ताकि जो भी जानवर यहाँ चरने के लिए आते हैं उनसे बचा रहे ये पौधा। बस एक साल, अगर एक साल तक बच गया तो अगले साल ये काफ़ी बड़ा हो जाएगा, फिर सुरक्षा की आवश्यकता नहीं होगी। यहाँ का देखिए मनोरम दृश्य। एक पौधा वहाँ जिंदा है, तो ये पिछले साल लगा था, अभी भी जिंदा है। तो अभी हम